हाँ जी दोस्तों, स्वागत है थोड़ा नवे ब्लॉग दे विच। ते अज ना स्पलैंडर का कौन सैट पाना है तो थोनों सारा कौन सैट किवें पैंदा है वो सारा दिखावांगे इस ब्लॉग दे विच। कौन सैट क्यों पैंदा, क्योंकि स्पलैंडर नूं जदों चलाउंदे सी ना उहदे हैंडल च बहुत वजन लगदा सी, मोड़ लगे बहुत जोर दिंदा सी जे आपां सज्जे खब्बे पासे मोड़दे सी। तां हुण नवां कौन सैट पा के वो सही होगा। चलो तुहानूं दिखाने कौन सैट किवें पैंदा है, पूरी वीडियो जरूर देखियो। चलो तो आपां मिस्त्री लवे चलदे हां ते कौन सैट किवें पैंदा वो दिखाने। स्पलैंडर का कौन सैट है आप चेंज करना है तो आप पहला आप नट जे खोलेंगे। ये सारा हैंडल खोलना पैना है, सारे ही खोलना पैना। आ देखो तुसीं पहला आ हैंडल खोलेंगे आप। देखो आ नट खोलना बड़ा जा, दो नट ने एक दूजी साइड भी है, वो भी खोलना है। तो कौन सैट फिर आप बाद च पावांगे, क्योंकि ये हैंडल भारी भारी चलता सी, मुड़दा सी, मतलब भारी मुड़दा सी, जोर लगदा सी। तो वो कहते भी कौन सैट पा के ये नॉर्मल चलना लग जूगा। कौन सैट तुहानूं दिखा देने आ देखो, आ कौन सैट इदां दे हुंदे ने। आ देखो आ कौन सैट है हैंडल वाला। तुसीं देखो आपां ये पाउणा हुण इस स्पलैंडर च। ये किहड़ी तार है? ये ब्रेक की तार है, आपां ये खोलनी हुण। उस तो बाद टायर कड्ढना पैना बाहर है ना। सारा टायर बाहर कड्ढ के फिर वो हैंडल वो करांगे आपां कौन सैट पावांगे बाद च। नंबर प्लेट वाला तार रहे हैं। नंबर प्लेट भी उतरती होंगी है जी। आ देखो सारिया राड़ा ना बाहर निकलनियां, ये राड़ा बाहर कढ़ के फिर बाद च कौन सैट पाउण की तैयारी करांगे। आ देखो सारी राड़ा ये बाहर कढ़नियां दोनों। ओहो हो गया काम। ये की हुंदा रे? ये खुल्लूगा तां ही पऊगा ना। अच्छा सारा खुल जाना है, विचाले हुंदा ना। ओके आ चीजें विचाले आ। देखो सारा है मुरे गर्दन ही कढ़नी पैंदी है। इधर ही पैंदा है कौन सैट ना, उरे कौन सैट पऊगा क्योंकि हैंडल भारी भारी मुड़दा सी। मूड़ा भी टुटिया है नंबर का। आ देखो सारी ये खराब हुई भी टुट गई है अंदरों, तो इस करके ये जो हैंडल मोड़ते सी तां बहुत भारी भारी मुड़दा सी। ते ये की है? कौन सैट टी है, टी टी। हां अच्छा एक कौन सैट पैंदा, कौन सैट ये की है? ये भी कौन सैट। कौन सैट है? हां हां ते आ ओने है ना। गोलियां ने। अच्छा गोलियां बिच, ठीक है। दोस्तों आ टी है जी, टी ना ये धो के ग्रीस ग्रूस करके फिर ये कौन सैट पाना है, वो तुहानूं दिखाने कौन सैट पा के फिर ये हैंडल सैट होगा। आ थोड़े सामने टी पई है, देखो आ टी है, ये अंदर ही कौन सैट ये अंदर पऊगा कि इधर पऊगा उपर? हां हां उरे भी पऊगा। अच्छा ऊपर भी पैना है कौन सैट इत्थे ते थल्ले भी पैना है, ठीक है दोनों साइड पैना है।
ਦੇਖਣਾ ਪਊਗਾ, ਟਾਈਮ ਲੱਗੂਗਾ ਭਾਈ। ਆਹ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਫੋਨ ਸੈੱਟ ਵਾਲੀਆਂ ਉਹ ਰਿੰਗ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਨਵੇਂ ਪੈਣਗੇ ਗਰੀਸ ਦੇ ਕੇ ਧੋ ਧੂ ਕੇ। ਤੇ ਆਹ ਦੇਖੋ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਾਮ ਹੁੰਦੇ ਇਹ ਧੋ ਕੇ ਪੈਟਰੋਲ ਨਾਲ ਤੇ ਟੀ ਧੋਣੀ ਹੈ ਬਾਅਦ ਚ। ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਵੜਤਾ ਨੇ, ਜਾਮ ਤਾਂ ਹੀ ਜਾਮ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ, ਫਿਰ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਨਾ ਨਾ ਦੁਬਾਰਾ ਕਿਵੇਂ ਵੜ ਦੂੰ, ਅੱਛਾ ਜੇ ਹੋਰ ਚਲਾਈ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਵੜਦਾ ਨਾ ਇਹ। ਅੱਛਾ ਇਹ ਨਵਾਂ ਪੈਂਦਾ ਜਗਾੜ ਦਾ। ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇੱਥੋਂ 100 ਗ੍ਰਾਮ ਮੰਗਣਾ ਨਿਕਲਿਆ ਇਹਦਾ ਟੋਟਾ ਗਿਰਿਆ। ਆ ਦੇਖੋ ਜੀ ਬਾਅਦ ਚ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਗਰੀਸ ਲਾਉਣੀ ਹੈ। ਹਜੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਪਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੌਨਸੈਟ ਤੇ ਗਰੀਸ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚ ਇਹਨੂੰ ਫਿੱਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹ ਵੀ ਆਈ ਤਾਂ ਹੀ ਉਹ ਇਹ ਟੈਡ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਵੇਂ ਹੈ? ਸੈਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਉੱਪਰੋਂ ਰਾੜ ਮਾਰ ਕੇ ਨਾ ਆ ਨੀਚੇ ਜਿਹੜੀ ਕੌਨਸੈਟ ਪਾਇਆ ਤੇ ਇਹ ਉੱਪਰੋਂ ਥੋੜੇ ਨਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਫਿਰ ਇਹ ਟਾਈਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਜੀ ਐਵੇਂ ਆ ਦੇਖੋ ਆ देखो थोड़ा मार के ना फिट करनी पैंदी है नीचों ते ऊपर भी दोनों पासे वो फिट करती देखो। एक उपर लाती आ रिंग है जी एक लाई है हम एक नीचे लाई है एक वो उपर लाई है टी टी के उपर तिना के उपर लानी पैंदी ये उपर होर लग रही है। ग्रीस नूं भी देनी है सारे ग्रीस सारियां दे होगे ग्रीस सारा देनी पैनी है जिन्ने भी आप कॉन्सैट लाए सारा नूं प्रॉपर ग्रीस होएगी ताकि हैंडल नॉर्मल मुड़ सके जोर ना मंगे तो वधिया चले। कलर होंगी है ना थले कलर चेक करनी पैंदी है। ओके कलर क्यों चेक करनी मेरे कारण बैठ की पूरी है बैठ की पूरी है। अच्छा भी पूरी बैठ जाए हाँ ठीक है दिक्कत ना आवे कोई जे पर थले रह जाती फिर भी थोड़ा वो करूँगा नुकसान करूँगा ठीक है कलर जी बात है ना। ओके ओके
ਆ ਦੇਖੋ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਤੇਲ ਨਾਲ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ, ਪੈਟਰੋਲ ਨਾਲ। ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਵੈਸੇ ਨਟ ਜੀ ਕੌਣ ਸੱਟ ਵਾਲੀ? देखो तो ऊपर लाता है वो नट जा साफ करके। उस तो बाद ये लगनिया जो तुम देख रहे हो मोती मोती ये इनू ग्रीस लगूगी हुण सारे पासे। नीचे भी ग्रीस लगनी है जिते एक होर कॉन्सैप्ट लाई सी आप रिंग लाई सी ना अंदर उत्थे भी ग्रीस लाउणी है सारे किते लाउणी है जिते ते आप रिंग पाउणी है गोल गोल। आ देखो इधर भी लाउणी है। देखो हुण रिंग पैनी है। मोती ये मोती ये उपर पैने हो देखो निकलती मैनू पता ना रोज का काम साडा निकलती एक तो सी खुल के थोड़ी कट मार के आ पूरे सर्कल च पाउणियां ने ये सारियां देखो किवें पै रहियां ने नाल जोड़ जोड़ के सारियां बराबर। ये काहदे वास्ते हुंदे वैसे? एसी वास्ते हैंडल वास्ते ना जामन होए तां पाउंदे ने ये। हां ये गोलियां पैंदियां ने ना। अच्छा भी हैंडल जामन होवे तां ये गोलियां पाउंदे ने तुसीं ग्रीस ला के इहदे नाल हैंडल जाम नहीं हुंदा। ये दूजी साइड भी बनियां ने। हां वो तो पैनी है। अच्छा ये दोनों साइड पैणियां ये उपर पातियां पूरी देखो तुसीं सारियां हुणे दूजे जी पैनी है नीचे वाले जे देखो सामने। एक गिर गई साइड कोई हाल तो ये ऊपर पैंदियां ने 20 थल्ले पैंदियां। अच्छा 20 ऊपर पैंदियां ने 20 थल्ले 20 ऊपर पैंदियां ने 20 थल्ले पैंदियां ने। आ 20 देखो इत्थे पईयां ने ते 20 आ नीचे पै रहियां ने। आ मोती नहीं हो गए जेड़े गोलियां छोटी छोटियां दोनों साइड पैंदियां ने। टी दे उपर भी पैंदियां ने ते उपर भी पैंदियां ने मोटरसाइकिल दे हैंडल दे। देखो ये गोलियां गिनी जा रही ने 20 भी गोलियां पैंदियां ने दोनों च 20 उपर 20 च टी च ते जे घट ने तां ओह इह पा देनी है। टोटल 19 एक घट रही सी हुण 20 करतियां पूरियां ते 20 इधर उपर पैणियां ने ते 20 ही नीचे पैणियां ने। ते दोस्तों जो हैंडल भारी भारी चलण लग जाए ना जब आप सज्जे मोड़ते खब्बे मोड़ते तो कौन सैट की दिक्कत हो सकती है। जी छोटी छोटी गोलियां हम दिखाई ने तो वह टाइम सिर मतलब चेंज करा लिया करो। आ तुहानूं मैं गोलियां दिखाना भी वह कितना माड़ा हाल हो गया कौन सैट दी जी आप सारे कौन सैट का आ दिखावा तुहानूं। देखो आ देखो पुराना कौन सैट है आ गोलियां सारियां निकल गई सीगियां खत्म हो गई सारियां तो वधिया टाइम सिर अपना चेंज करा लिया नहीं तो कोई हादसा हो भी सकता सी। आ लात्या गोलियां रखने तो बाद ठीक है तो हुण पर टी लगूगी जिवें पहलां लाई सी। उस तो बाद
ਆ ਦੇਖੋ ਟੀ ਲੱਗੀ ਨੀਚੋਂ, हैंडल वाली टी लग गई तो इधरों कसिया जाऊगा ये उपरों। तो अपना कोन सैट मतलब रेडी है, तैयार हो गया, पै गया। उस तो बाद बस टायर कसने तो नट नुट कस के हैंडल आप चला के देखेंगे भी कितना कुछ औखा मुड़ता कितना कुछ नहीं। आ देखो उपरों टाइट हो रहा तो नीचे वो प्रैस हो गए अंदर नूं जा रहा। आ देखो हाँ देखो सामान नक्का जा जरूर दबा दिया। देखो टी तो अंदर पाती आप, आ देखो टी अंदर पाती। हुण राड़ा लाउणियां ने, राड़ा ला के आ हुण उपरले नट ला रहे हैं जिवें आपां खोले सी स्टार्टिंग च हैंडल वाले। हुण राड़ा पैणगियां अंदर, तो राड़ा फिट करके फिर टायर पऊगा, फिर नाड़ नूड़ कस के इहदा अपना सैट कंप्लीट हो जाऊगा। फिर आप चला के देखा। वैसे डैमो कर ली घूम रहा है सौखा। पहला आप नट लाया सी ना साइड वाला, हुण इधर दा रह गया ला के। दोनों साइड नट लाते, के वाला लाया, एक परली साइड लाते। ठीक है, हुण इहनूं कस रहे हैं आप। कसना है पूरा है जोर ला के, जिन्ना अपने जोर हैगा। ज़्यादा भी नहीं कसना भी ढीला हो जाए, जिन्ना कसो जिन्ना का अपना लोड है। मैं हुण नंबर प्लेट ला रहा। जी मैं सारा खोलिया थी उमें फिट कर रहे हैं। कौन सेट बहुत औखा मुड़दा जी। दो बंदे कई बार दो बंदे बुलाने पैंदे मुड़ने। नंबर प्लेट लाती, हुण टायर लाउणा बस, नाड़ा नूड़ कस के कंप्लीट है काम। लै भी टायर फिट हो गया हुण, इस तो बाद नट नूड़ फिट करके अपना कंप्लीट है। ला नट कसते हुण गड्डी कंप्लीट है। हुण हैंडल चेक करके देखांगे भी भारी चल रहा है हल्का चल रहा। टापा पाउणा हजे, इस तो बाद टापा पाउणा है। आ पिया टापा आई। अच्छा इधरों टाइट करना बस बाद च। हैंडल चेक हो रहा भी कितना हुण फर्क पिया कि नहीं, की हिसाब किताब है देखो।
ਚੈੱਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਹਲਕਾ ਹੋਇਆ ਕੀ ਨਹੀਂ, ਕੌਣ ਸੈੱਟ ਪਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਫਰਕ ਪਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਬਾਕੀ ਜਦੋਂ ਚਲਾਵਾਂਗੇ ਮੋੜਾਂਗੇ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਉਦੋਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਨਾ। ਆਪਾਂ ਮੁੱਲ ਆਹ ਲਾਉਣਾ ਬਸ, ਤਾਰਾਂ ਲਾ ਕੇ ਨੜ ਕੱਸ ਕੇ ਤੇ ਕੰਪਲੀਟ ਹੈ ਆਪਣਾ ਕੰਮ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਕੌਣ ਸੈੱਟ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਪਵਾ ਲਿਆ ਹੁਣ, ਤੇ ਹੈਂਡਲ ਮਿਸਤਰੀ ਨੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਿਆ ਘੁਮਾ ਕੇ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਇਹ 'ਚ ਚਾਬੀ ਉਹ ਪਈ ਹੈ, ਹਾਂ ਇਹ 'ਚ ਪਈ ਆ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਪਿਆ ਹੈਂਡਲ ਮੋੜ ਲੱਗੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਵੇਂ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਨਾ ਪੂਰਾ, ਇਹ ਕੌਣ ਸੈੱਟ ਪਾ ਕੇ ਹੁਣ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਿਆ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਹਲਕਾ ਹੈਂਡਲ ਮੁੜ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਠੀਕ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਚਲਾ ਕੇ ਦੇਖਾਂਗੇ ਫਿਰ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ ਅਸਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਪਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਆ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਮਿਸਤਰੀ ਪਿੱਛੇ ਇਕੱਲੀ ਆਹ ਲਾਉਣਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਬਸ ਟਾਪਾ ਜਿਹਾ, ਤੇ ਕੰਪਲੀਟ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਚਲਾ ਕੇ ਦੇਖੂੰਗਾ ਜੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਫਰਕ ਪਿਆ ਜਿਹੜਾ ਕੌਨਸੈਪਟ ਪਵਾ ਕੇ, ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਜ਼ੋਰ ਮੰਗਦਾ ਸੀ ਉਹ ਹੁਣ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਬਸ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਲੌਗ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੌਨਸੈਪਟ ਦਾ ਆਪਣਾ ਪੈ ਗਿਆ। ਤੇ ਬਲੌਗ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਿਆ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ, ਤੇ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ। ਧੰਨਵਾਦ।